हेलो एंड वेलकम गाइस, मैं हूं आपका अपना 2 KD वाला नूब फुल मेटल गेमर और मैं आ चुका हूं अपनी नई वीडियो के साथ। आज ये वीडियो है मेरे उन भाई लोगों के लिए जो फ्यूचर कॉन्करर हो सकते हैं पर हुए नहीं, क्योंकि उनके पास डिवाइस के कारण स्किल से उनके पास पर डिवाइस प्रॉब्लम आती है, उनके फ्रेम रेट बढ़िया नहीं आते हैं, उनके ग्राफिक्स लो रहते हैं गाइस। सो भाई लोग, मैं भी दिखा देता हूँ, मेरे भी ग्राफिक्स कम थे पर मैंने ये ट्रिक से अपना बढ़ाए हैं। देखिए गाइस, ग्राफिक्स HD तक अवेलेबल है मेरे उसमें ग्राफिक्स, और ये देखिए HDR पे क्लिक कर रहा हूँ मैं, दिस ऑप्शन विल अवेलेबल। और स्मूथ में भी सिर्फ फ्रेम रेट है अल्ट्रा तक गाइस। सो गाइस, देखते रहिए आप वीडियो, आगे देखते रहिए। गाइस, जो ये मैं फाइल है ना, वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिए। हमारा एक यूट्यूबर भाई है, उसने ये फाइल बनाई है गाइस। इग्नोर द बैकग्राउंड साउंड फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, उसने बनाई है। तो अब आपको करना क्या है, आपको आ जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है जेड अचीवर। जेड अचीवर सर्च करने के बाद जो आपने फाइल डाउनलोड की है, डाउनलोड में आ जाइए। ये फाइल को आपको ये XGR+ एक्सट्रीम ग्राफिक्स नो बैन एक्सट्रैक्ट हियर, इसको कर देना आपको एक्सट्रैक्ट हियर। इस पर क्लिक करेंगे, ऊपर एक देखिए फोल्डर बन जाएगा आपका HDR+ एक्सट्रीम ग्राफिक्स। अब इसको आपको यहाँ से कर लेना है कॉपी, फिर बैक आना है आपको, फिर आपको जाना है एंड्रॉयड में। एंड्रॉयड के बाद आपको दिखेगा सबसे ऊपर डाटा, फिर आपको सर्च करना है com.tencent.ig। आपको com.tencent.ig में चले जाना है। फिर आपको दिखेगा एक कैच और एक फाइल्स, आपको फाइल्स में चले जाना है। देन UE4 गेम पे क्लिक करना है, फिर शेडो ट्रैकर एक्स्ट्रा पे जाना है आपको। आप खोलोगे वो तो आपको सामने दिख जाएगा। फिर एक और बार शेडो ट्रैकर एक्स्ट्रा आपको दिखेगा अंदर। फिर उसके बाद आप वो खोलोगे तो सेव्ड पे जाना है, आपको फर्स्ट पे ही दिखेगा कॉन्फिग। कॉन्फिग खोलना, आपको एंड्रॉयड दिखेगा, एंड्रॉयड खोल लिया आपने। अब यहाँ पर आपको वो कर देनी है पेस्ट। अब यहाँ पे आपकी पेस्ट हो जाएगी। और गाइज, ये एंटी बैन है, इसमें कोई बैन नहीं लगेगा। आप अगर GFX VFX टूल वॉट एवर जो भी बोलते हैं उसको, तो आपको बैन का खतरा होता है। अब मैं आपको मेरा PUBG खोल के दिखा देता हूँ गाइज। खोलते ही इनवाइट पे इनवाइट आना शुरू हो जाती है। सॉरी हनी भैया, आप बार बार इनवाइट कर रहे थे। अब देखिए गाइस, HDR एक्सट्रीम। गाइस, अगर आपको पसंद आई हो ये वीडियो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और इस वीडियो पे हम एम लाइक रखते हैं 50। और गाइस, मुझे पता है आप लोग कर दोगे, और अगर एम लाइक 50 हो जाता है तो हमारी एक और वीडियो आएगी 2 दिन के अंदर अंदर, अल्ट्रासाउंड का। आपको बता दीजिए, आपको उस पर वीडियो चाहिए तो ही मैं डालूंगा, नहीं तो कि डालने से कोई मतलब नहीं है। कमेंट्स में बिलो कमेंट्स में बता दीजिए कि वो अल्ट्रासाउंड पे भी आपको वीडियो चाहिए कि नहीं। एंड थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग योर फुल मेटल गेमर।